10 किलो ohms और ये 10 किलो ohms, तीनों में से कोई भी एक रजिस्टर खराब होगी, उसके वजह से यहाँ पर वोल्टेज ज़्यादा मिल रहा है। तो हम अभी अपने पीसीबी बोर्ड में चेक करेंगे कि ये 3 रजिस्टर में से कौन से रजिस्टर खराब है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन एल्पाइन पीसीबी सॉल्यूशन। तो आज हमारे पास ये वर्लपूल कंपनी का पीसीबी बोर्ड आया है रिपेयरिंग के लिए, और इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि इसके अंदर आउटडोर की जो मोटर है वो चल रही है, लेकिन कंप्रेसर चलने के टाइम कुछ एरर आ रहा है। तो अभी हमने इंडोर आउटडोर और यहाँ पर ये आउटडोर की मोटर है जो कि BLDC लगी हुई है, वो भी लगा दी हुई है, और कंप्रेसर भी लगाया हुआ है। तो एक बार अभी हम पावर सप्लाई ऑन करेंगे और फिर देखते हैं कि इसके अंदर कौन सा एरर आ रहा है और जिसके वजह से अभी ये कंप्रेसर ऑन नहीं हो रहा है। तो अभी हम पहले उसको पावर सप्लाई ऑन करते हैं। पावर सप्लाई ऑन कर दिया है। अभी देखते हैं कि कौन सा इसके अंदर एरर आ रहा है और कंप्रेसर इसके अंदर क्यों नहीं चल रहा है। अभी कंप्रेसर थोड़े टाइम के बाद उसका पावर ऑन होगा, तो थोड़ा वेट करते हैं। तो अभी जो आउटडोर की मोटर है वो ऑन हो गई अभी, ठीक है, ये भी ऑन है। अभी देखते हैं कंप्रेसर ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है और कौन सा एरर आ रहा है वो भी। यहाँ पर ये 3 LED लगी हुई है, वो वहाँ से मालूम पड़ेगा कि इसके अंदर क्या एरर है। तो अभी यहाँ पर ये एरर शो हो रहा है। मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ कि कौन सी LED है वो ब्लिंक कर रही है। ये 3 LED है जिसमें LED 1 और LED 3 वो दोनों ब्लिंक कर रही है, और LED 2 है वो अभी ऑफ है। तो उसके एरर कोड में चेक करते हैं कि ये जो LED 1 और LED 3 जो ब्लिंक कर रही है वो किस चीज़ की एरर है, और एक बार एरर कोड में चेक करते हैं। तो ये इसका एरर कोड है, और इसके अंदर ये जो मार्क किया हुआ है वो उसका एरर है कि इसमें LED 1 और LED 3 है वो ब्लिंक कर रही है और LED 2 है वो ऑफ है। तो ये जो एरर है वो ओवर करंट का एरर है। कंप्रेसर IPM प्रोटेक्शन के लिए उसका एरर दे रहा है। तो अभी चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है पीसीबी बोर्ड में। IPM में प्रॉब्लम है कि उसकी जो करंट सेंस करने के लिए जो सर्किट बनी है उसमें प्रॉब्लम है। तो अभी चेक करते हैं उसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो इसके अंदर एक तो ये IPM में अगर फॉल्ट हो तो भी ये एरर आ सकता है, और जब कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होता है तो ये ओवर करंट का एरर दे देता है। और दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि यहाँ पर ये जो 3 संड लगे हुए हैं, यहाँ पर ये जो 3 संड लगे हुए हैं वो IPM के लोड कैलकुलेशन के लिए लगे हुए हैं। और यहाँ पर एक कंप्रेसर IC लगी हुई है जो कि ये जो IPM का जो भी लोड है वो कैलकुलेट करके वो MCU को बताते हैं कि इसके अंदर कितना करंट ले रहा है वगैरह। अगर उसी के कैलकुलेशन में भी कोई मिस्टेक हो तो भी ये एरर शो कर रहा है। तो आज हम देखेंगे कि IPM में फॉल्ट है कि ये जो इसकी सर्किट बनी हुई है वहाँ पर फॉल्ट है। तो सबसे पहले उसका एक IPM चेक कर लेते हैं, उसकी डायोड की रीडिंग वगैरह सब सही है कि नहीं है वो एक बार देख लेते हैं। अगर वो सही है तो फिर उसका जो ये सर्किट बना हुआ है वो एक बार चेक करेंगे कि उसका आउटपुट सही है कि नहीं है। तो एक बार पावर सप्लाई ऑफ कर देते हैं।
तो आईपीएम एक बार उसको चेक कर लेते हैं। तो अभी ये आईपीएम के जो डायोड की रीडिंग है वो एक बार चेक करते हैं। तो ब्लैक प्रोब को रखेंगे हम यहाँ पर पॉजिटिव पे, और रेड प्रोब को बारी बारी से यूवीडब्ल्यू पे हम चेक करेंगे। तो ये डायोड की रीडिंग सही है, ये यहाँ पर भी सही है और यहाँ पर भी सही है। तो हाई साइड की तीनों आईजीबीटी के डायोड की रीडिंग सही है। अभी एक बार लोअर साइड से चेक करते हैं। तो ब्लैक प्रोब को रखेंगे ये ग्राउंड पे और ब्लैक को रखेंगे यूवीडब्ल्यू पे। तो यहाँ पर भी सही है, यहाँ पर भी सही है और ये भी सही है। तो इसकी डायोड की रीडिंग तो सही है। तो यहाँ पर ये जो आईसी लगी है उसकी आउटपुट चेक करते हैं कि ये दोनों साइड जो इसके दो चैनल, इसके अंदर दो चैनल वाला कंपैरेटर आईसी लगा हुआ है, उसके दोनों चैनल के आउटपुट चेक करते हैं। इसका पिन 1 और पिन 7 वो है उसके आउटपुट पिन है। तो वहाँ पर जो वोल्टेज आने चाहिए वो प्रॉपर आ रहे कि नहीं आ रहे वो एक बार चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर को हम डीसी रेंज पे सेट करते हैं और पावर सप्लाई फिर से ऑन करते हैं। अभी इसको हम कैपेसिटर के ग्राउंड पे रख देते हैं और ये है इसकी 7 नंबर पिन। यहाँ पर थोड़ा जूम कर देता हूँ, देखिए यहाँ पर ग्राउंड कर देते और यहाँ पर है उसका 7 नंबर पिन, ये यहाँ पर। तो यहाँ पर 2.48 वोल्ट्स आ रहे हैं जो सही है। यहाँ पे 2.5 वोल्ट ही आना चाहिए मतलब, तो उतने यहाँ पर मिल रहे हैं। तो ये इसकी 7 नंबर पिन जो है, 7 नंबर पिन, तो वो उसका सही है। अभी उसकी 1 नंबर पिन पे चेक करते हैं। तो यहाँ पर आ रहा है 2.9 वोल्ट। तो यहाँ पर वोल्टेज ज़्यादा आ रहा है और इसी वजह से ये एरर शो कर रहा है। तो इसमें दो रीज़न हो सकता है। एक, अगर उसको इनपुट्स में ज़्यादा वोल्ट्स मिल रहे तो भी ये आउटपुट ज़्यादा करेगा, और अगर इनपुट्स में उसके वोल्टेज सही है और आईसी ख़राब होने की वजह से भी ये वोल्टेज ज़्यादा आउटपुट कर सकते हैं। तो इसके दोनों के इनपुट सब चेक करेंगे। ये वाला 7 नंबर पिन पे सही है तो इसका इनपुट जो है वही यहाँ पर उसके दूसरे चैनल के इनपुट में सही होना चाहिए। तो इसकी 5 नंबर पिन है वो इनपुट पिन है नॉन इन्वर्टिंग, वो एक बार चेक कर दे। तो यहाँ पे 416 वोल्ट मिली वोल्ट्स आ रहे हैं। तो ये 416 मिली वोल्ट जब मिल रहे हैं तब ये यहाँ पर 2.5 वोल्ट आउटपुट कर रहे हैं। तो यहाँ पर इसकी 3 नंबर पिन पे भी 416 मिली वोल्ट्स होने चाहिए। तो यहाँ पर यहाँ प्रिंट जा रहा है, यहाँ पे चेक करते हैं। तो यहाँ पे 493,493 मिली वोट आ रहे हैं। तो ये ज़्यादा है 416 से, और यही रीज़न है कि यहाँ पर वो आउट कर रहा है, वो 2.5 की जगह पे 2.98 3 वोल्ट समथिंग आउट कर रहा है। और वही रीज़न से ये पावर करंट का जो एरर दे रहा है। तो आज देखते हैं कि यहाँ पर 416 मिलीवॉट क्यों नहीं आ रहे, वहाँ पे क्या उसकी सर्किट बनी हुई है। तो एक बार चेक करेंगे। पावर सप्लाई ऑफ कर देते हैं। कैपेसिटर को एक बार डिस्चार्ज कर लेंगे। अभी यहाँ पर 416 मिलीवॉट का रेफरेंस बनाया हुआ है। वो कैसे बनाया हुआ है एक बार ट्रेस आउट करते हैं और उसका एक बार कैलकुलेशन करते हैं कि भाई 416 मिलीवॉट जो यहाँ पे आ रहा है वही सही है कि 490। क्योंकि मेरे हिसाब से तो ये 2.5 वोल्ट वाला सही है, लेकिन एक बार फिर भी कंफर्म करने के लिए हम इसका एक कैलकुलेशन करेंगे रेफरेंस पिन का जो 416 मिलीवॉट का है। तो उसके लिए हम कंटिन्यूटी मोड पे लगाएंगे मल्टीमीटर को और चेक करेंगे उसकी कौन सी रजिस्टर से उसने यहाँ पर वो रेफरेंस बनाया हुआ है। तो ये इसकी 3 नंबर पिन है
और 3 नंबर पिन जा रही है यहाँ पर, और दूसरा से उसका पॉइंट है वो जा रहा है आईपीएम पे। मतलब ये जो शंट लगा हुआ है वहाँ से ये 1 की रजिस्टर लगी हुई है, और वो डायरेक्ट आ रही है इसकी 3 नंबर पिन पे, और 3 नंबर पिन से दूसरा एक यहाँ पे एक रजिस्टर लगा हुआ है, ये वाला रजिस्टर, ये भी 3 नंबर पिन से कनेक्ट है। बजर बज रहा है, तो ये कहाँ से लगा हुआ है, तो ये एक बार चेक करते हैं कि ग्राउंड से है कि 5 वोल्ट से है। तो इसकी ये 4 नंबर पिन है वो ग्राउंड है, तो ये ग्राउंड से लगा हुआ है, 5 वोल्ट यहाँ पर नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर एक रेफरेंस बनाया हुआ है, और दूसरा पॉइंट हम एक बार चेक करेंगे कि दूसरा पॉजिटिव वोल्ट्स कहाँ से लिया है। तो इसके नीचे से एक प्रिंट जा रही है, और ये रजिस्टर लगी हुई है 10 के की, और ये ग्राउंड से लगी हुई है वो भी 10 के की है, और ये एक लगी हुई है ये जो शंट रजिस्टर से आ रही है वो 1 किलो ओम्स की है, और ये वाला पॉजिटिव वोल्टेज होगा। तो एक बार यहाँ से 5 वोल्ट पे चेक करेंगे, तो ये सही है। तो 5 वोल्ट से और ग्राउंड से दोनों तरफ से एक 10 के की रजिस्टर लगी हुई है, और एक 1 किलो ओम्स की रजिस्टर लगी हुई है शंट रजिस्टर से। तो पहले इसका हम कैलकुलेशन करते हैं, इसका कैलकुलेशन के हिसाब से यहाँ पे 416 मिली वोट ही है कि नहीं है वो एक बार चेक करेंगे। अगर 416 मिली वोट हमारे कैलकुलेशन के हिसाब से सही है, तो यहाँ पर कोई ना कोई रजिस्टर वगैरह ख़राब होगी, जिसके वजह से यहाँ पर जो अभी 490 समथिंग वोल्टेज आ रहे हैं, मिली वोट आ रहे हैं। तो एक बार उसका कैलकुलेशन में करते हुए दिखाता हूँ आपको। तो हमारे पास यहाँ पर ऐसे एक ये आईसी लगी हुई है कंप्रेटर, इसकी 1 नंबर पिन यहाँ पर थी, और यहाँ पर थे 5 वोल्ट्स, और यहाँ पर थे ग्राउंड। ठीक है, और ये हमारी नॉन इन्वर्टिंग पिन थी, एक इन्वर्टिंग पिन थी, और एक थे आउटपुट। सेम टू सामने 5 नंबर पिन होती है वो नॉन इन्वर्टिंग, 6 नंबर इन्वर्टिंग, और 7 नंबर है वो आउटपुट है। ये आउटपुट है, ये वाली आउटपुट है, ये हमारी है इन्वर्टिंग पिन, और ये है हमारी नॉन इन्वर्टिंग पिन। सामने यहाँ पर सेम नॉन इन्वर्टिंग पिन, और ये है हमारी इन्वर्टिंग पिन। तो अभी यहाँ पर ये जो 3 नंबर पिन है वहाँ पर एक डिवाइडर वोल्टेज बनाया हुआ है, एक रेफरेंस दिया हुआ है ये आईसी को, कि कैसे बनाया हुआ है वो एक बार हम उसको देखते हैं। तो एक हमारी यहाँ पर शंट रजिस्टर लगी हुई है, एक साइड होता है ग्राउंड और एक साइड होता है आईपीएम। ठीक है, तो एक तो है यहाँ पर आईपीएम से एक लग के आई हुई है 1 की रजिस्टर, ये 1 किलो ओम्स की है, और दूसरा उसने रेफरेंस बनाया हुआ है के लिए एक लगी हुई है ग्राउंड से, वो लगी हुई थी 10 किलो ओम्स की, तो ये ग्राउंड से लगी हुई है 10 किलो ओम्स की, और एक दूसरी लगी हुई है वो भी 10 किलो ओम्स की है, वो लगी हुई है 5 वोल्ट से। ठीक है, तो अभी ये R1 होगी क्योंकि ये पॉजिटिव से लगी हुई है। अभी R2 यहाँ पर ये ग्राउंड से हो गई, और ये जो 1 किलो ओम्स की रजिस्टर लगी हुई है वो भी ग्राउंड से ही है, क्योंकि ये मिली वोट में लगे हुए, 1 मिली ये लगा हुआ है 1 मिली वोट 10 मिली ओम्स का, तो ये बहुत लो वैल्यू होती है। तो जब आपको कंटिन्यूटी लगाएंगे तो ये इसमें कंटिन्यूटी शो करेगी शंट रजिस्टर में, क्योंकि ये एकदम लो वैल्यू का ये रजिस्टर लगा हुआ है। तो ये भी यहाँ से ये इसको ग्राउंड ही मिलेगा, ये 1 किलो ओम्स की रजिस्टर को। तो ग्राउंड से मतलब 1 किलो ओम्स और 10 किलो ओम्स ये वाले, ये दोनों ग्राउंड से लगी हुई है, और ये 10 किलो ओम्स की लगी हुई है 5 वोल्ट से। तो आज उसका हम कैलकुलेशन करेंगे कि पहले तो क्या करेंगे, इसको पैरेलल लगी हुई है 1 किलो ओम्स की और 10 किलो ओम्स की, तो उसको पैरेलल के हिसाब से उसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे कि R2 कितना है। R1 तो अपने पास है ही 10 किलो ओम्स और बाकी 5 वोल्ट से, तो उसका एक कैलकुलेशन है
पहले R2 हम फाइंड करेंगे, जो पैरेलल उसका फॉर्मूला है, तो 1/R1 प्लस 1/R2, ठीक है, इज इक्वल टू जो भी आंसर आएगा उसको 1 से डिवाइड करना है। तो ये जो हमारा ये जो 2 रजिस्टर लगा हुआ है, उसकी एक पैरेलल में जो वैल्यू उसकी होगी वो इसको हमको मिलेगी। तो हमारी ये एक तो है 1 किलो ओम्स प्लस एक है हमारा 10 किलो ओम्स, उसको जो भी आंसर आएगा 1 से डिवाइड करना है। तो पहले उसका हम R2 एक बार फाइंड आउट कर लेते हैं कि कैलकुलेशन के हिसाब से कितने आने चाहिए। तो 1 से जो भी आंसर आएगा वो डिवाइड करना है, तो पहले 1 को डिवाइड कर देते हैं 1 से, और एक है 1/1 किलो ओम्स, और दूसरा है हमारा 1/10 किलो ओम्स, ठीक है। तो ये हमारा आ गया 0.909, ये हमारा आंसर आ गया R2। तो पहले R2 हम एक बार यहाँ लिख लेते हैं, R2 हमारा हो गया 0.909। अभी R1 हमारे पास है 10 किलो ओम्स। तो इसका जो अभी वोल्टेज डिवाइडर का फॉर्मूला इसके अंदर लगने वाला है वो हमारा है R2 डिवाइड बाय R1 प्लस R2 इज इक्वल टू V इन। तो इसके अंदर हमारी R2 की वैल्यू तो यहाँ पर है 0.909, ये हमारी R2 की वैल्यू है, और R1 है हमारा 10 किलो ओम्स प्लस 0.909, और V इन है हमारा जो यहाँ 5 वोल्ट से रेफरेंस बनाया है, वो हम 5 वोल्ट लिख देते हैं यहाँ पर। अभी ये इसका कैलकुलेशन है, यहाँ पर जो भी वोल्टेज आएंगे वो वोल्टेज यहाँ पर रेफरेंस पिन पे मिलने चाहिए। तो एक बार इसका कैलकुलेशन करते हैं, 0.9099 डिवाइड बाय 10.909, ये हो गया। इसको हम करेंगे इंटू करेंगे 5 वोल्ट से, तो यहाँ पर 0.416, तो ये 416 मिलीवोल्ट्स हमारे यहाँ पर आ गए, जो कि ये रेफरेंस वाली पिन है जो 3 नंबर पिन पे, यहाँ पर हमको 416 मिलीवोल्ट मिलने चाहिए। अभी मिल रहे हैं वहाँ पर 490 समथिंग, जो इसके वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पे आउट 2.5 की जगह 2.9 वोल्ट्स कर रहा है। तो देखते हैं अभी कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम हो सकती है। 5 वोल्ट तो ओके है, और अभी यहाँ पर 1 किलो ओम्स, 10 किलो ओम्स और ये 10 किलो ओम्स, तीनों में से कोई भी एक रजिस्टर ख़राब होगी, उसके वजह से यहाँ पर वोल्टेज ज़्यादा मिल रहा है। तो हम अभी अपने पीसीबी बोर्ड में चेक करेंगे कि ये 3 रजिस्टर में से कौन से रजिस्टर ख़राब है, और देखते हैं क्या हमें मिलता है पीसीबी बोर्ड में। तो एक लगी हुई है ये वाली रजिस्टर, जो लगी हुई है शंट रजिस्टर से, जो ये 3 नंबर पे डायरेक्ट आ रही है। एक लगी हुई है यहाँ पर ग्राउंड से, और एक लगी हुई है यहाँ पर 5 वोल्ट से, ठीक है। तो तीनों रजिस्टर हम चेक करेंगे। ये लगी हुई है 5 वोल्ट से, वो है 10 किलो ओम्स की, तो इसको एक बार चेक करते हैं। तो ये 2.8 समथिंग दिखा रही है, तो ये रजिस्टर सही है। अभी दूसरी लगी हुई है ये 10 किलो ओम्स की ग्राउंड से, उसकी एक बार वैल्यू चेक करते हैं। तो उसकी 1.79 किलो ओम्स दिखा रही है, वो भी सही है। अभी लगी हुई है ये 1 किलो ओम्स की शंट रजिस्टर से, उसको एक बार चेक करते हैं। ये 1 किलो ओम्स की है, लेकिन वो भी दिखा रही है 1.2 समथिंग अभी चली जा रही है। अभी ये हाई ओम्स है, 1 किलो ओम्स से ज़्यादा है, तो यही रीज़न है कि ये R2 ज़्यादा मिल रहा है, और उसी के रीज़न से यहाँ पर रेफरेंस पिन पे वोल्टेज जो 416 मिली वोल्ट हमारे कैलकुलेशन के हिसाब से आ रहा था,
वो अभी नहीं मिल रहा है और ये आउटपुट भी ज़्यादा कर रहा है। तो ये 1 किलो ओम्स की रजिस्टर ख़राब है, तो इसको चेंज करेंगे। इसकी जगह नई एक 1 किलो ओम्स की रजिस्टर लगाते हैं और फिर देखते हैं कि यहाँ पर 416 मिलीवोल्ट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। तो ये वाली हम एसएमडी के ज़रिए ये वाली रजिस्टर हम निकाल देते हैं जो ख़राब है 1 किलो ओम्स की। तो इसकी जगह हम यहाँ पर ये नई रजिस्टर है 1 किलो ओम्स की, वो हम लगाएंगे 805 पैकेज में है। रजिस्टर लग गई है, उसको अभी थोड़ा ये क्लीनर से प्रॉपर तरीके से क्लीन कर देंगे, तो एक्स्ट्रा फ्लक्स वगैरह लगा होगा वो एकदम क्लीन हो जाएगा। तो अभी रजिस्टर लग गए, अभी थोड़ा बोर्ड गर्म है। जब तक ये नॉर्मल टेम्परेचर पे नहीं आ जाएगा तब तक हम इसको पावर सप्लाई ऑन नहीं करेंगे। अभी कभी कोई ऐसी आईसी रजिस्टर वगैरह चेंज करो तो जब तक ये नॉर्मल टेम्परेचर पे नहीं आए तब तक उसको पावर सप्लाई नहीं देनी चाहिए, वरना वो ख़राब हो जाएगा। क्योंकि उसको भी एक नॉर्मल टेम्परेचर होता है रन होने के लिए, ऑन होने के लिए। तो वर्किंग टेम्परेचर के अंदर ही जब होगा तभी उसको ऑन करना है। अभी ये जो रजिस्टर ज़्यादा शो कर रही थी वैल्यू, वो एक बार हम पहले चेक करते कि अभी ये सही दिखा रहा है कि नहीं। तो अभी ये 840 ओम समथिंग दिखा रहा है, अभी सही है ये। तो अभी इसको हम पावर सप्लाई ऑन करेंगे और उसको अभी जो ये 3 नंबर पिन पे 490 वोल्ट समथिंग आ रहे थे, वो भी हमारे कैलकुलेशन के हिसाब से 416 मिली वोट आने चाहिए। वो आ रहे कि नहीं आ रहे एक बार चेक करेंगे। तो पावर सप्लाई ऑन कर दिए और इसको अभी हम चेक करेंगे। ये 3 नंबर पिन पे यहाँ पर रेफरेंस बनाया हुआ है, तो अभी ये कंप्लीट 416 मिली वोट आ रहा है। अभी इसकी 7 नंबर पिन है, 1 नंबर पिन है, वहाँ पर 2.5 वोल्ट आ रहा है। अभी ये सही है। तो अभी देखते हैं कि कंप्रेसर ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और जो ये एरर हमारा आ रहा था ओवर करंट का, वो अभी रिमूव हो रहा है कि नहीं हो रहा है, एक बार देखते हैं।
तो अभी आउटडोर का जो फैन मोटर है वो ऑन हो गया है और कंप्रेसर भी ऑन हो गया है। अभी यहाँ पर ये जो एलईडी है, 3 एलईडी, वो तीनों एक ही साथ ब्लिंक कर रही है। मतलब ये अभी जब कंप्रेसर ऑन होता है तो ये नॉर्मल मोड पे है, तभी ये तीनों एलईडी एक साथ ऑन होती है। मैं आपको एक बार कंप्रेसर भी दिखा देता हूँ। ये फैन मोटर भी ऑन है। ये कंप्रेसर कंप्लीट अभी ये चल रहा है और हमारा जो एरर था वो अभी हट गया है। फैन मोटर भी ऑन है। तो ये जो हमारा करंट सेंसिंग का जो है एरर आ रहा था इसके अंदर हाई करंट के लिए, वो एक रजिस्टर ख़राब होने के रीज़न से आ रहा था और उसको जो एमसीयू को जो आउटपुट मिलने चाहिए थे इनपुट में, जो आईसी आउटपुट करती है, वो प्रॉपर नहीं आ रहा था। इसके वजह से ये कंप्रेसर ऑन नहीं हो रहा था और एरर आ रहा था। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।